بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. يا الله، جو کوشش قرآن کو سیکھنے کی کر رہے ہیں اس کو قبول فرمائیے. اس کے پڑھنے پڑھانے سیکھنے سکھانے میں کہیں کوئی کوتاہی ہو تو اسے معاف اور درگزر فرمائیے. اپنے کلام سے قرآن کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، دلچسپی عطا فرمائیے. وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین. انسٹیڈ آف دس گروپ سے 8 to 16 وی ور ڈوئنگ، اینڈ لاسٹ ٹائم we did this ayah number 14, 15, 16 do reh gaye aur ye hum complete kar liye the. Danish isko quick revision kar dijiye, uske baad hum 15, 16 pe jayenge inshaallah. Auzubillahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha laqul ladina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. اب جو سلیشٹ لگا تو اس میں سیف نہیں ہوا تھا، وہ سکرین شاٹ پہ سیف ہوتے ہیں، اس پہ سیف نہیں. چلیے، تو اس کے جب ہم نے ٹکڑے کرنے ہیں الگ الگ، تو پہلا جو پیس بنتا ہے وہ اذا لقوا الذین آمنوا، جسمیں یہ ہے کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ، تو قالو ایک الگ پیس کیا تھا ہم نے، اور تو وہ جواب دیتے ہیں یا وہ کہتے ہیں آمن. یہ دیکھیں، یہ جو پیسز ہیں، جیسے کوئی اس کا فکس کوئی طریقہ نہیں ہے، نہ قرآن میں کسی نے نہ تفاسیر میں پیسز کیے ہیں. اٹس مائی اون میتھڈ، میں اپنے طور پہ یہ کام کر رہا ہوں، آپ اپنے لحاظ سے جتنے چاہے پیسز کر سکتے ہیں تاکہ وہ جو ریلیشن شپ ہے بٹوین دا کلمات وہ سمجھ میں آئے کہ کہاں جملہ پورے معنی دے رہا ہے، کہاں کچھ معنی دے رہا ہے، وہ کچھ معنی ملنے سے کہاں تک پورے معنی نکلتے ہیں. یہ اس کا مقصد ہے، ورنہ جو ہے آپ خالو کے پاس سلیش لگانا کوئی ضروری نہیں ہے، کوئی سائنٹیفک نہیں ہے، اور نہ کہیں تفاسیر میں لکھا ہے. آپ چاہیں تو اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا کا ایک ٹکڑا بنا سکتے ہیں. اٹس ناٹ اے فکسڈ تھنگ، کوئی تفاسیر کے لحاظ سے یہ کام نہیں ہو رہا ہے، بلکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ کلمات کے بیچ کا رشتہ معلوم ہو جائے. پہلے تین واتو حرف عطف ہے، دوسرا اذا ہے، وہ ٹائم بتا رہا ہے. لقوا الذین آمنوا نہ حلام حرام نہ حلال، جو بھی آئے گا وہ کھائے جاؤ. کیا ہوگا مائک بند کر کے آپ اس میں بند بات کریں. چلیے، تو اذا لقوا الذین آمنوا یہ ٹکڑا ہے، اس میں بات پوری نہیں ہو رہی ہے. جب یہ جب آیا ہے
लखु वो आमने सामने होते हैं, फेस टू फेस होते हैं किसके, मोमिनीन के। चलिए, तो उस वक्त वो खालुब के बाद एक बात अधूरी है, उस वक्त ये कहते हैं इज़ा लखु लदीना आमनु से खालुब तक फिर पूरी बात मुकम्मल नहीं हुई लेकिन इजाफा हुआ। जब फेस टू फेस होते हैं तो कहते हैं, कहने वाले कौन है? मुनाफिक हैं जो उनके सामने होते हैं। अब क्या कहते हैं? आमन्ना। अब यहाँ तक जाके बात पूरी हो गई, बात पूरी हो गई तो ये एक टुकड़ा हुआ कि वो मुनाफिकीन जब फेस टू फेस होते हैं मोमिनों के, तो उनसे जो कलाम करते हैं उसमें ईमान लाने की गवाही देते हैं। उसका जी लखु जो है उसका रूट वर्ड लखिया है, और ये वो कुल मिलना या मुलाकात है जिसमें फेस टू फेस होते हैं। लाख बात आपके दरमियान बात उसी को मुलाकात कहेंगे, वरना दूर से किसी को हाय हेलो कर दिया वो मुलाकात तो नहीं है। चलिए, उसके बाद का टुकड़ा है, फिर ये इनकम्प्लीट है, वो क्या है? एक नामुकम्मल जुमला है। हलो के मैंने व्हेन दे लीव है ना, अलग हो जाते हैं और फिर इस तरह जुमला तो नहीं है, लेकिन पूरी आयत मिला के एक साथ पढ़ के समझने की कोशिश अगर करेंगे तो उसमें बड़ी डिफिकल्टी होती है, इसीलिए ये स्लैशेस लगा रहे हैं। इट्स नॉट नेसेसरी, इट्स नॉट कंपलसरी, इट्स नॉट देयर इन तफासिर, बस सिर्फ समझने में। ये अब जो है नामुकम्मल जुमला हुआ, और जब वो अपने शयातीन की तरफ लौटते हैं, उनसे खिलवत इख्तियार करते हैं, उनके साथ तन्हा होते हैं, अब ये पूरा टुकड़ा जाके उससे मिलेगा। तो यहाँ उनकी कैफियत कुछ और है जब वो आमने सामने होते हैं मोमिनों के। अब उसके बाद जब शयातीन की तरफ गए, खाली इतनी बात कही गई, वहाँ उनकी कैफियत क्या होती है? चाहे तो आप खालू के बाद टुकड़ा लगा लीजिए या खालू इन्ना माकुम तक लगा लीजिए, इट्स अप टू यू। कहते हैं वहां जाके कुछ और कहते हैं, क्या कहते हैं? इन्ना माकुम तक एक टुकड़ा जरूरी हो जाएगा समझने के लिए, और आगे जाके टुकड़ा लगाएंगे तो फिर कंफ्यूजन अपनी जगह रहेगा कि हम तो तुम्हारे साथ हैं। ठीक है, अब उसके बाद जो है अब उनकी इत्तला दे रहे हैं, यानी मतलब ये है कि वो जरूर पूछे होंगे तुम हमसे तो कह रहे हो इन्ना हम तुम्हारे साथ हैं, फिर वो क्या बेवकूफी थी? वो जब मोमिनों के साथ थे तो कह रहे थे आमन्ना। अब उसका जवाब ये एक अलग टुकड़ा है और ये अपनी जगह मुकम्मल है और पूरी आयत से भी मिल रहा है, और पूरी आयत जाके मुकम्मल हो रही है। तो पहले तो कहा कि हम तुम्हारे साथ हैं, कई चीजें महजूब हैं, छुपी हुई हैं, लाजमी बात है उन्होंने पूछा होगा कि तुम वहां जाके तो आमन्ना कह के आ रहे हो और यहाँ आके कह रहे हो कि इन्ना माअकुम हम तुम्हारे साथ हैं। इस बात समझ रहे, तो अब उनको जवाब दे रहे हैं वहां क्या करके आए थे, क्या कहा था? अब वो उनको किसी को जलील करना, इस्तेज़ा होता क्या है, किसी को जलील करना, किसी को कमतर समझना, हम ऐसा कह के उनको कमतर जाहिर करना चाहते हैं उनसे, या मजाक इस्तेज़ा के दोनों मायने मुफस्सरीन लिए हैं, हम उनसे तो ऐसी ठट्टा दिल लगी मजाक कर रहे करना चाहते हैं, या फिर ये कि हम उनको बेइज्जत करना चाहते हैं कि भैया कहते हैं मतलब हम तो तुम्हारे साथ हैं जो करो, है ना। वैसे किसी को हम जिंदगी में भी कोई जरा दीवाना आदमी ने कहा चल चलो ऐसा करो ऐसा करो, उसको लोग इंजॉय करते हैं उसकी हरकतों को, तो ये अपने आप को खलमंद समझते थे। ठीक है, चलिए दो आयतें उसके बाद की बाकी रह गई थी उसको भी हम आप करेंगे।
अल्लाह यस्तहज़ी, ये दूसरे साहब अफसर पढ़ो इसको। जनाब दूर हैं कोई एक साहब बताएं, सर सर की आवाज आ रही है मेरे कंप्यूटर से, दूर हैं? नहीं आ रही। तो तुम अपना वो खोल लो। अल्लाह यस्तहज़ी बिहिम व यमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम यअमहून। क्या कह रही है बोलिए, इसके पीसेस बताओ। यस्तहज़ी बिहिम, वेरी गुड, दैट्स व्हाट यू आर लर्निंग, दैट्स व्हाट यू आर लर्निंग। यानी अल्लाह एक टुकड़ा हो नहीं सकता, उसके साथ ही यस्तहज़ी यस्तहज़ी आएगा, और फिर उसके बाद बिहिम आएगा। ये चीजें हैं यहाँ तक आके, मुकम्मल होगी बात, मुकम्मल हो गई कि वो तो कह रहे हैं हम उनसे इस्तेज़ा कर रहे थे, हम उनको बेवकूफ बना रहे थे। अब अल्लाह क्या फरमाते हैं, क्या है बोलो? उसके बाद का दूसरा टुकड़ा क्या है? وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ कुछ भी मुकम्मल नहीं होगी। यहाँ तक आके एक बात होगी जो कुछ माने दे रही है, ठीक है। अब उसके बाद वो एक अलग बिल्कुल आएगा, या महून। तो इसके कितने तीन टुकड़े हुए, फी तुग़यानिहिम तक एक हुआ, यमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम, और तीसरा हुआ या महून। इसमें फेल फाइल सारी चीजें हैं। आप बोलिए, तुग़यानिहिम के पास एक स्लैश लगा दी। जल्दी पहला बोलो जी, पहला अल्लाह उनका मजाक उड़ाता है। तहज़ीब क्या है फिर, ये कौन सा जमाना है? ये कंटिन्यूस प्रेजेंट, प्रेजेंट भी है फ्यूचर भी है। अल्लाह मजाक उड़ाएगा, अल्लाह मजाक उड़ाता है। अब ये बीम है उनके उनके साथ है, लेकिन बी के साथ हिम है तो क्या कहलाएगा? वो जार, हर्फ जार है उसका। हिम हिम जो है वो इस्म है। तो अल्लाह क्या कर रहा है, उनके साथ मजाक करता है, अल्लाह भी उनको जलील करता है। बिहिम मुताल्लिक है, यस्तहज़ी मुताल्लिक है, फेल है। मेरा एक सवाल था आपसे, उसका कुछ आपने सोचा कि अल्लाह के 99 नामों में से कोई नाम भी ऐसा नहीं है जिसमें कोई खामी हो, तमाम नाम इंतहाई पाकी वाले नाम, कोई नाम जिसमें कोई खराबी हो, किसी का मजाक उड़ाना, किसी को जलील करना, किसी को कमजोर समझना, ये अल्लाह के सिफात में नहीं है। तो इंसानों की सिफात, लेकिन अल्लाह अपनी तरफ मंसूब कर रहे हैं, अल्लाह उनका मजाक उड़ाता है। अस्तग़फ़िरुल्लाह, नऊज़ बिल्लाह, तौबा करके मैं ये बात कह रहा हूँ, अल्लाह के नामों में से अल मुस्तहज़ी उसका नाम नहीं है, मुस्तहज मजाक उड़ाने वाला कहीं नहीं है। कोई खामी वाला नाम अल्लाह का नाम हो ही नहीं सकता। लेकिन खुद अल्लाह कह रहे हैं कि अल्लाह यस्तहज़ी बिहिम, अल्लाह उनका मजाक उड़ाएंगे। वाई इज इट दिस, यहाँ पाउंडर करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा। और इसी का नाम जो है तदब्बुर है कुरान। कौन बोलो, मारी मारी तुम्हारा के बाद हाथ उठा के कह रहे हैं। हालात ऐसे पैदा कर देते हैं कि जो मजाक उड़ाने की कोशिश करे उसी का मजाक बन जाता है। दानिश आप क्या बोलेंगे? मैंने जो इसका सोचा था वो ये था कि जो अल्लाह ताला के 99 नेम्स हैं वो ऐसी सिफात हैं जो मुस्तकिल अल्लाह की जात के साथ मुंसलिक है, मतलब वो हर वक्त
रहीम भी है, रहमान भी है, ऑल कंडीशंस, लेकिन यस्तहज़ी एक ऐसा अमल है स्पेसिफिकली लम्हाती उन लोगों के जवाब के तौर पे है जो इस तरह का झूठ बांधते हैं, इस तरह की चाल चलने की कोशिश करते हैं। मैंने ये सोचा नहीं, मैं नहीं समझता कि आपको कोई सेटिस्फेक्शन हुआ इन दोनों जवाबों से, नहीं हुआ, मुझे तो नहीं हुआ। आपको तो मतलब शायद ये भी हो सकता है कि बदतर टाइम ऐसा नहीं, उसमें वो शायरी नहीं कर सकता, कुरान कुरान में उसकी इजाजत नहीं। फिर रोजे में शर्मे की मजार है तो फ्यूचर की बात भी हो सकती है, फ्यूचर की बात भी तो हो सकती है, फ्यूचर है दोनों भी है, जहाँ भी जब तो प्रेजेंट में अल्लाह मजार खुल लगता है या फ्यूचर में मजार, रोजे में शर्मे जब जो मुनाफिक मर गए काफिर जो मुनाफिक जो बगैर दीन इस्लाम के मर गए जो सजा मिलेगी तो फिर वो जन्नत को देखेंगे तो जन्नत की तरफ जाने की कोशिश करेंगे तो जन्नत के दरवाजे बंद हो जाएंगे तो वहाँ जो मोमिन बैठे होंगे वो फिर उनका मजाक उड़ाएंगे हंसेंगे। मधुदी साहब ने लिखा है कि इस अमल से मतलब ये है कि अल्लाह ताला अपनी रस्सी को दराज करते हैं, उनको एक मतलब छूट देते हैं और कि भाई अगर ये जो है खुद ही सुधर जाए या वो, लेकिन वो रस्सी को दराज करते हैं उस वक्त सजा नहीं देते। ये रेफरेंस डॉक्टर साहब का बल्कि वजन रखता है बिकॉज इट इज विद द रेफरेंस ऑफ ए मुफस्सिर, है ना, ज़हन से नहीं। अल्लाह महफूज रखे, मैं भी ज़हन से कोई चीज को हत्तल इम्कान कोशिश करता हूँ, फिर अल्लाह से मगफरत की दुआ भी करता हूँ कि कोई बात गलत नहीं होना चाहिए। तो तफासिर एक जगह है ऐसा जो तुम कह रहे हो बिल्कुल सही है कि वो जाएंगे दरवाजे के पास और वो दरवाजे बंद हो जाएंगे, लेकिन ये ऐसे ख्यालत है कि बगैर कुछ ज्यादा गौर करे कि कट एंड पेस्ट वाली तफासिर बहुत सी है और उसको जो है वहाँ से भी लिया जाता है उनके अहले किताब के जो रिवायतें हैं, ऐसी किस्म की चीज़ें अल्लाह के पास वहाँ तक जा रहे हैं दरवाज़ा बंद हो गया, लोग मजाक उड़ा रहे हैं, ये कुछ जहन कबूल नहीं करता इसको। अब देखिए जो बहुत ही गहराई में जाके तफसीर करते हैं वो ये कह रहे हैं कि अल्लाह सुबहानहू तआला का अदल जाहिर हो रहा है, सैयातु बिस्सैयात, अल्लाह किसी को कोई गुनाह नहीं देते, कोई तकलीफ नहीं देते, उसका जो बदला है वो अदल का तकाज़ा है, और जो जैसी हंसी मजाक उड़ा रहे हैं वैसे ही उनको बदला मिलेगा, और अपनी तरफ उसको मंसूब कर ले रहे हैं कि अल्लाह ये करेगा, अल्लाह कुछ नहीं, अल्लाह जुल्म करेगा उनके ऊपर, उनको सजा देगा, अल्लाह सजा देना नहीं चाहते। बेशुमार जगह कुरान में यह है कि मा ज़लमू अनफुसहुम, हमने उनके ऊपर जुल्म नहीं किया, अल्लाह कभी किसी पे जुल्म नहीं करते, बल्कि उन्होंने खुद मा ज़लमना वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, हमने उनके ऊपर जुल्म नहीं किया, अल्लाह कहते हैं। फिर कहीं कहते हैं कि हम उनको बहुत सजा देंगे, ये भी अपनी तरफ मंसूब करते हैं, तो उनको बदला उतना ही मिलेगा। तो अल्लाह ऐसी चीज़ें पैदा करेंगे कि आज वो किसी का मजाक उड़ा रहे हैं तो उनको दुनिया में भी बदला मिल सकता है, अगर दुनिया में नहीं मिला तो आखिरत में भी मिलेगा। ये देखिए कुरान के अंदर ऐसी बलागत है कि किसी जरिए को कभी बता देते हैं कि इसकी वजह से ऐसा हुआ, चिराग जलाया हवा ही बुझी है, हवा ही बुझ गया,
बुझाने वाला तो अल्लाह ही है, हवा से नहीं बुझा, वो हवा को भेजने वाला, उसको बुझाने वाला जो भी होगा वो अल्लाह के हुक्म से होगा। हवा आई, पत्ता जड़ गया, अल्लाह कुरान में कहते हैं कोई पत्ता जड़ नहीं सकता हमारे हुक्म के बगैर। कोई मर गया तो कहेंगे एक्सीडेंट हुआ, मर गया, फला बीमार में था मर गया, ना वो एक्सीडेंट से मरा ना बीमारी से मरा, अल्लाह के हुक्म से मरा। तो कहीं पर जाहिरी चीज को वास्ता बता देते हैं, उसका ताल्लुक जाहिर कर देते हैं, लेकिन जाहिरी चीज का कहीं कोई ताल्लुक हो तो उसको अपनी तरफ से बयान करते हैं कि अल्लाह ऐसा करेगा, हालांकि उनकी अपनी जो हरकत थी उसका बदलाव वो पाएंगे। और मुद्दी साहब का भी ख्याल सही है कि उनको ढील देते हैं, हाँ बस ढील देते जाते हैं, वो उनके लिए खुद मजाक बनता जा रहा है, वो तो वो भी सही है। ठीक है, आपको इतना बर्बाद कर लेंगे, इतना गलत उसमें चले जाएंगे, लाजमी बात है जब लोग उनका मजाक उड़ाएंगे। अब कुछ बात क्लियर हुई यहाँ पर, अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद चलो दूसरा टुकड़ा क्या है, वो जब मिलेगा तो आयत के मायनों में मजीद इजाफा होगा। और अल्लाह छोड़ देते हैं उनको, अब देखिए वो एक लफ्ज है यमुद्दुहुम, अगर आप इसको ऐसे ही मायने याद रखने लगेंगे, कहाँ कौन सी डिक्शनरी में यमुद्दु के मायने छोड़ने के होते हैं, कहीं बल्कि आगे तर्जुमों में भी नहीं होगा, बढ़ाने के भी मायने नहीं निकलते। ये कुरान फहमी के लिए इंतहाई जरूरी चीजें, लोग डर जाते हैं तो मैं क्या करूँ, लोगों को इतना होना चाहिए कि थोड़ा पेशेंस से अगर काम लेंगे तो अल्लाह का ये कलाम सीख सकेंगे ना, वरना ये बड़ी मुश्किल बात है हमारे लिए, तो ये कैसे समझ जाएंगे हम। एक लफ्ज है उसको थोड़ी सी तहकीक करके देखो, अल्लाह ने शऊर हम सबको दिया है, मुझे कोई खाब के पर लगे हुए नहीं है। उर्दू में हजारों बार ये लफ्ज इस्तेमाल होता है, मदद का लफ्ज इस्तेमाल होता है, और वही अंग्रेजी का लफ्ज है मददा, दैट इज द रूट वर्ड, वो मदद किया। अब बेचारे मुतरजिमीन क्या करेंगे, अल्लाह मदद करता है बोलो तो बात सही बैठती नहीं, मायने सही निकलते ही नहीं। तो क्या लिखा हुआ है हमारे डॉक्टर साहब उसके अंदर, बढ़ा देना है, बढ़ा देना के मायने तो मदद के निकलते नहीं है, अल्लाह उनको मदद करता है उसी में, जिधर जाना चाहते हैं जो मदद है उस अल्लाह की मदद उसी में मदद मिलेगी, राह रास्ते पे आना चाहते हो वहां भी मदद करता है ना। अब अगर बढ़ाना मायने लेके चलेंगे तो फिर ये मद्दा के मायने खींचना बढ़ाना है ना, अल्लाह उनको उनकी उनकी नाफरमानी में आगे खींचते रहता है, तर्जुमों में जो आता होगा। मदद इज अ सिंपल वर्ड, अल्लाह उसी तरफ उनकी मदद करता है जिस तरफ जाना चाहता है। यमुद्दु मदद का मुजारे है, वो मदद किया, यमुद्दु वो मदद करता है, वो कौन है, उसका साथी ऊपर सबसे पहले आ गया है, यमुद्दु का फाइल कौन है, अल्लाह है। पहले कहा कि अल्लाह उनका मजाक उड़ाएंगे, यानी वो खुद ऐसे हालत में होंगे जो वो कर रहे हैं उनका। ठीक है, दूसरा वो यमुद्दु और उनकी उसी चीज में मदद करेगा जिस तरफ जाना चाहते हैं, इसलिए कि चाहिए उनको दे दिया, जिधर जाना चाहते हो जाओ, कहीं भी अपने बारे में किसी के बारे में सोच के देख लीजिए, कोई बुराई करना चाहता है क्या कोई ताकत है उसको हाथ पकड़ के खींच ले, कोई ताकत नहीं है दुनिया की, बस वो अगर खुद चाहे उससे बचना तो उसके बचने के असबाब भी पैदा हो जाते हैं, अगर वो उसमें इन्वॉल्व होना चाहता है तो इन्वॉल्व होने के चांसेस भी उसके लिए पूरे पैदा हो जाते हैं। तो जिधर बंदा जाना चाहे अल्लाह उधर उसके जाने देते हैं। बोलो, बीवी से लड़के
कहीं गया किसी औरत के पास तो जाते ना वो तो वहाँ गया उसके घर पे, अंदर गया घर पे, फिर उसको कुछ ख्याल आया, आके उसके नर्स ने उसको रोका हुआ कुछ, तो उसने कहा कि अब मैं निकलूँ कैसे यहाँ से। उससे कहा कि I'm sorry, I'm eight, busy. तो औरत ने उससे कहा कि How long you have? उसने कहा ऐसे कहा कि शायद 1 year something. औरत ने कहा Don't worry, I have for 10 years. तो वहाँ से वो भागा, घर गया, दो रकात पड़ी उसने, उसको नर्स ने उसको बताया कि तुम गलत कर रहे हो, तो उसने बहाना बनाया, झूठ बोला। चलिए अब ये टुकड़े आपके समझ में आ रहे हैं, मैं जो कर रहा हूँ ये कोई इसकी वजह है कि वो टुकड़ा आप समझेंगे, ये अल्लाह उनको उसी रास्ते पे छोड़ेगा, उनका मजाक खुद उड़ाया जाएगा जब उस अपने रास्ते पे आगे बढ़ेंगे, वो सब कुछ करते रहेंगे तो ऑटोमेटिकली दे विल बी मॉक्ड एट एंड दैट इज नॉट अल्लाह इज डूइंग। They are making a way for themselves to be mocked up, following. Danish, मेरी बात समझ में आ रही है ना? अल्लाह नहीं कर रहे हैं, अल्लाह ताला से उनके लिए बस वही रास्ता है, उनके लिए ढील दे दे रहे हैं, जो जर जाना चाहते हैं उधर मदद कर देते हैं, नेकी के तरफ आना चाहो ख्याल आ जाए फौरी उधर मदद हो जाती है। अब उसके बाद का लफ्ज है तुगयानिहिम, इसके अंदर जो है कितनी चीजें हैं, तुगयान एक है, उसका रूट वर्ड होगा तगिया। मूसा अलैहिस्सलाम को जब नबूवत अता हुई तो सबसे पहले उनको दो मौजूजे दिए गए, सूरह ताह में आया है या और भी जगह आया है, कसस में आया है, बहुत जगह आया है, اذهب الى فرعون, पहली नबूवत के बाद जो पहला आर्डर मिला, पहले तो कहा अपना ऐसा नीचे डालो, वो सांप बन गया, अपना हाथ बगल में डालो, गदे बैजा बन गया, नबूवत दी। हुक्म जो पहला मिला اذهب الى فرعون انه طغى, क्या कहा गया पहला हुक्म। अब ये देने का मकसद ये है कि ये निशानियां लेके फिर इला फिरौन, फिरौन की तरफ क्यों जाओ, इन्नहु तगा, वो सरकश हो गया, हमने जो उसको ताकत दी है, हमने जो उसको हुकूमत दी है, हमने जो उसको रुपया पैसा धन दौलत दी है, उससे वो अपने आप को खुदा समझने लगे। ये उसी से तगिया है, तगिया के मैंने सरकशी होता है ना, दुनिया में दौलत मिल गई, शोहरत मिल गई, मुकाम मिल गया, कुर्सी मिल गई, तो इंसान सरकशी करने लगता है, उसको ये कभी ख्याल ही नहीं आता कि एक दिन वो इतना जलील होगा, इतना बेइज्जत होगा कि लोग उसका मजाक उड़ाएंगे। और दुनिया में कितने ममालिक हैं, उनके सरबरा जितने भी हैं, किसी को रोड पे मारा, किसी को जेल में डाला, किसी को जो है वो फांसी दे दी, किसी को कुछ कर दिया, ये सब होने ही वाला है ना अगर वो राह रास्ते पे नहीं है तो। क्या कभी उनके जहन में भी होगा जो कुर्सी पे बैठे थे कि एक दिन हम सलूक होगा जबकि हम किसी ममलकत के सरबराह रह चुके हैं, सद्दाम हुसैन जैसा शख्स, जबकि वो पहली जो उससे जंग हुई थी उस वक्त जो है लोगों ने उसे चांद में देखा, अफवाहें जो उड़ी थी, अपने बच्चों के नाम सद्दाम हुसैन रखना शुरू कर दिया, और जब अमेरिका उसको पकड़ लिया तो सब भूल गया, फिर कोई सद्दाम हुसैन नहीं रखता नाम। ऐसी अफवाहें आई थी, अखबारों में न्यूज आए थे कि सद्दाम हुसैन जो है चांद में नजर आए, उस वक्त जितने बच्चे पैदा हुए थे अखबार में आया था, मैं अपने बच्चे का नाम नहीं रखा, जो अखबारों में पढ़ा कि लोग जो है अपने बच्चों के नाम उसको ऐसा बड़ा हीरो बना दिए थे,
सड़कों के नाम, चौकों के नाम, उसके नाम पर सद्दाम हुसैन चौक। और उसके बाद जब उसको फांसी दी गई खत्म हो गया, सारा जोश खत्म हो गया, ना चांद में नजर आया ना सूरज में नजर आया। तो यही चीज है कि अल्लाह कह रहे हैं कि ये जो इस्तेजा है इससे उसका ताल्लुक है इस टुकड़े का, कि वो सरकश में जितना बढ़ेंगे उतना ही उनका इस्तेजा होगा। अल्लाह मुस्तहजी नहीं है, वो खुद मुस्तहजी हैं, अपना आप मजाक उड़वा ले रहे हैं अपनी हरकतों में आगे बढ़ के। मैं किस हद तक कामयाब हो सक रहा हूँ अपना मैसेज पहुंचाने में, मैं तो समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन एक चीज है उसके टुकड़े, थोड़ा तदब्बुर, थोड़े मायने, यही चीज जो है कुरान में दिलचस्पी भी पैदा करती है, पूरी आयत समझने में भी मदद करती है। ये तातिलों की वजह शायद कि हमारी 30-40 से फिर 20 हुई, 18 हुई, आज हमारी तादाद 10 है, बस 10 है टोटल यहाँ के वहाँ के सब मिला के। 5 तो यहाँ है, 5 ऑनलाइन है। खैर अल्लाह जिसे तौफीक दे, मुझे तादाद की फिक्र नहीं है, मुझे तादाद चाहिए भी नहीं, दो बंदे होंगे सही सीख लेंगे, कुछ सीख लेंगे तो मेरी नजात के लिए वही काफी है और उनकी भी मगफरत के लिए बेहतर होगा। लेकिन जब काम ही कर रहे हैं तो एक ख्वाहिश होती है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को फायदा हो। अभी इसके बाद एक और प्रोग्राम बना रहा हूं कि जब एक यूनिट खत्म होगा तो एक ही क्लास में ये 20 आयतों की तेजी से तफसीर कर दूंगा। ऐसे लोग जिनको सिर्फ कुछ कहानियां सुन लेना है उनको भी कुछ फायदा शायद हो जाए। ये 20 आयतों का एक यूनिट है, इस यूनिट के ए बी सी डी चार हिस्से हैं। ए जो है मुत्तकीन है, बी काफिर हैं, सी जो है मुनाफिक हैं, डी जो है उनकी दो मिसाल है। ए बी सी डी 1-20 एक यूनिट है, उसके बाद दूसरा यूनिट शुरू हो रहा है जो बिल्कुल इससे मुख्तलिफ। उस दिन के लोग उमर भाई को मैसेज कर दो। हाँ हाँ, उस दिन के लिए उमर भाई को मैसेज करने के। मैं तो अभी भी है नहीं, नहीं उमर के अभी आवाज आ रही थी, आज नहीं है। अच्छा, ये जो भी है उनको आप मैसेज कर दीजिए कि फला ये 20 आयतों के बाद एक क्लास हमारी सिर्फ रवानी वाली तफसीर हो जाएगी 20 आयतों पे। ये यूनिट है, ये यूनिट का ये खुलासा है और ये यूनिट का पूरा ये खुलासा है। एक घंटे की क्लास में 20 आयतें इंशाल्लाह करके बताऊंगा। कुछ नहीं, ना ग्रामर ना ग्रामर कुछ भी नहीं, ना रूट वर्ड ना बेस वर्ड, ना सब्जेक्ट ना फेल ना फाइल ना मफूल ना मुब्तदा ना खबर। The message, what is the, they want to know just the stories in the Quran. Okay, let them have it. अब जो गहराई से सीखना चाहते हैं उनके लिए ये क्लास ठीक है। फिर उसके बाद एक टुकड़े को मैं बिल्कुल अलग करा, अभी तुम्हारी बारी चल रही है या महून अफसर जल्दी ये वर्ड की आप करेंगे तो क्या आपकी समझ में आता है या महून। और कोई वर्ड उससे निकलता है? और कोई वर्ड निकलता है? अम्मा। हाँ मिया, अम्मा नहीं अमिया, अन और माँ का। अभी के दोनों में क्या फर्क है? अच्छा एक अहम बात बता रहा हूँ, अगर अमिया कह दें एन मीम या तो उसके मायने अंधा, वाकई में अंधा, उसको कुछ दिखता नहीं, आंखों का अंधा। ये कुरान की बलागत है, इसमें हर लफ्ज़ पे थोड़ी तहकीक इंतहाई जरूरी है, तभी जाके कोई बात समझ में आएगी। अल्लाह कभी किसी आंखों वाले को अमिया नहीं कहते, अमी हा नहीं कहते।
ठीक है, एक बार पहले मेरी हो जाने, एक एन मीम या मिया है, दैट मींस वन हु इज ब्लाइंड बाय बर्थ, उन्हें वाकई आंखों का अंधा है, उसको कुछ नहीं दिखता। एन मीम हा आमी हा, आंखें रखते हुए भी कुछ नहीं दिखता। हम कई आंखों वालों को ठोकर के आया तो पूछते, अरे अंधा है, दिख रहा है नहीं तेरे को, देख के चला कर। एक मामूली सा उससे फर्क से पूरा कितने मायने बदल जाते हैं। आमी उसको आमी या अमून ने कहा, यम या महून कह रहे हैं, वो आंखें रखते हुए भी अंधे हैं, उनको रास्ता कौन सा सही है वो नजर नहीं है। अगर इतनी तहकीक भी हम सुनने तैयार नहीं है तो क्या मजा आएगा कुरान पढ़ने। अच्छे खासे अंधे आंखें वाले लोगों को अंधा कह रहे हैं या महून अल्लाह कह रहे हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह नऊज़ुबिल्लाह, अल्लाह मियां ऐसी कैसे कह रहे हैं, वो आंखें वाला है उसको आप या महून कह रहे हैं, हमको लफ्ज़ के मायने नहीं। और ये बात आपके वो मीनिंग में तो नहीं होगी डॉक्टर साहब, या महून उसको वो इस तरह कह रहे हैं, मतलब अंधे हुए नहीं है, अंधे हो रहे हैं, ये भी मैंने नहीं निकलते, अंधे हो रहे नहीं, आंखें रखते हुए भी उनको रास्ता नजर नहीं आ रहा है। सही क्या है, गलत क्या है, they cannot differentiate between what they are doing, is it right or wrong, फर्क है या नहीं, दोनों में फर्क है ना, तो फिर ये अमिया और अमीहा, ये दोनों में फर्क हो गया, आंखें तो हैं लेकिन अंधे हैं, और वो जो है उस तरफ जाना चाहते हैं, अल्लाह भी उनको उसी तरफ बढ़ा दे, उसी में मदद कर। अब पूरे टुकड़े मिलाएंगे तो देखिए कैसे उसके मायने निकलते हैं, अब समझने में, और इससे पहले जो समझे अब सार कुछ फर्क हुआ, अब क्या है बोलो, पूरे टुकड़े मिला के बोलो, एक एक टुकड़े का एक दूसरे टुकड़े से क्या ताल्लुक है, एक एक लफ्ज का दूसरे लफ्ज का ताल्लुक बता दिया था, ताल्लुक पैदा हो गया, दूसरा ये दोनों को मिलने से क्या पैदा हुआ, जल्दी जल्दी अल्लाह उनको आसान कर देता है, उनका मजाक उड़ना और उनकी मदद कर देता है, उन्हीं की सरकशी में, और वो आंखों वाले कॉन्सेप्ट आ रहा है, कोई शऊर डेवलप हो रहा और किसी को दिए, इतने गाड़ियां दिए, इतने गाड़ियां दिए, गाड़ियां खड़ा करने की जगह नहीं थी, किस किस को दिए, बॉसों को दिए, इतनी दौलत दिए, बैंकों में रखने की जगह नहीं थी, लेकिन उसके बाद जब गिराते हैं कारून को क्या नहीं दिया, हाँ कुंजियों की नुमाइश करता था वो तो सिर्फ, वो तो कुंजियों की नुमाइश करता था, खजाना तो दूर की बात, 70 ऊंटों पे तो खजाने की कुंजियां जाती, बस हो गया। अभी उसके बाद जो है उसमें फेल भी है फाइल भी है, या महून और वो आंखें रखते हुए अंधे हैं, उनको कोई फर्क नहीं दिखेगा कि वो आगे किस तरफ जा रहे हैं, सही है या अब यह समझ में आई, जब कुछ कोशिश कर रहे हैं मेहनत कर रहे हैं तो उसका सही फायदा हासिल होना चाहिए ना, और अल्लाह हमको तौफीक दे, सब्र दे, ये बड़े सब्र का काम है, ऐसा आसानी से होने वाला भी नहीं है, बगैर सब्र के बगैर उसको, परसों ही बोला था ना, मुश्किल मुश्किल है, तो मुश्किल नहीं, जो कोई मुश्किल को मुश्किल समझे तो है मुश्किल, वरना कोई मुश्किल
कभी मुश्किल नहीं होती। अब यहाँ पर नीचे उसके जो है थोड़ी बहुत तफसील का भी मौका मिला, अल्लाह तौफीक दिया तो ये भी देख लीजिए, इसमें थोड़ी बहुत ग्रामर है, ग्रामर से जिसको एलर्जी है वो हाथ ना लगाएं, वो जो है दवा चेंज कर देंगे, लेकिन अल्लाह मुतअद्दी है और उसकी जो है खबर है। यस्तहज़िउ बिहिम जार मजरूर हो गया, फिर यह वातफ है, फिर दूसरी बात आ रही है फेल फाइल से खबर दे रहे हैं कि अल्लाह उनकी मदद करता है उनकी सरकशी में, और तीसरी बात आ रही है कि ये जो कुछ भी हो रहा है ये आंखों वाले ने क्लियर हो गया यहाँ तक, आगे बढ़े। अब इसको कोई ऑनलाइन वाले पढ़ेंगे भी, जल्दी जल्दी से 16 आज खत्म करना है किसी भी कीमत पे, व्हाट इज द टाइम, 15 मिनट से हो जाएगी। ऑनलाइन है ना, एक हाथ उठाओ हमारा, चल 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 हमारा कमान। अस्सलाम वालेकुम सर, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उलाइकल लदीना अश्तरु दलालत बिल हुदा फमा रबिहत तिजारतुहुम वमा कानू मुहतदीन, इसके स्लैशेस लगेंगे, उलाइकल लदीना अश्तरु दलालत बिल हुदा, यहां पे मैं कुछ ब्रैकेट भी रखा हूँ, कुछ कलर भी बदल दिया हूँ, उससे भी बड़ी मदद मिल जाएगी। उलाइकल लदीना, एक मैं ब्रैकेट में रखा, ये दो चीजें नहीं है, सिला और दोनों एक जगह आ गए। उलाइका का इशारा किधर जा रहा है? अल्लज़ीना, एक तरफ नहीं जा रहा है हमारा, ये पूरे जो 8-15 तक की आयतें पढ़ के आए पूरे मुनाफिक, जहाँ मुत्तकीन के जिक्र में उलाइका आ रहा था, ये तमाम कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए वो उलाइका उलाइका उलाइका, ये सारा किरदार रखने वाले उलाइका, इसीलिए इसको मैं एक ब्रैकेट में रखा। ये उलाइका लजीना जो है ये एक कोई एक यहाँ जो पीछे जिक्र हुआ है वो नहीं, ये 8-15 तक जो उनकी खसलत बताई गई है वो सब के लिए उलाइका लजीना। चलो शाबाश, वेरी गुड, आगे चलो। अच्छा, फमा रबिहत तिजारतुहुम तक एक और स्लैश, हाँ वेरी गुड, वमा कानू मुहतदीन पे एक और, वेरी गुड, चलिए चलिए चलिए, वेरी गुड वेरी गुड। इसका मायने है कि यही वो लोग हैं जिन्होंने सौदा कर लिया जलालत का हिदायत के बदले। मेरे बहुत ही वन ऑफ द मोस्ट गुड स्टूडेंट्स ऑफ माई क्लासेस, तो अब मुझे ये बताओ इश्तरु कहाँ से आया? इश्तरु क्या है? इश्तरु में क्या है? शतारा नहीं, अशरा, अलीफ क्यों ला रही हो? नहीं अभी बताती हूँ सर, जरा आप तो अचानक ही पूछ लेते हैं, रुक शरा। कंफ्यूज करना नहीं चाह रहा हूँ, बस सबका सीखना मेरे मकसद है, इसलिए तुमसे सवाल कर रहा हूँ। शरा बे और शरा होती है ना, वो बे और शरा कहते हैं, शरिया है ना जी। अब इस लफ्ज की थोड़ी तहकीक अगर हम नहीं करते हैं तो फिर क्या कुरान समझे? अब देखिए यहाँ पर शरिया का लफ्ज नहीं हुआ, उसके अंदर जो है ते का भी इजाफा है, अलिफ का भी इजाफा है, इश तराउ वाव अलिफ तो जमा है, इश तराउ और शरिया में जमीन आसमान का फर्क आ जाएगा, इसलिए कि हुरूफ का इजाफा है। अब जैसे क्लास शुरू हुई, खतिया किसी वक्त अकबाल ने भी यही सवाल किया था, जलालता बिल हुदा, उनके पास नेकी थी नहीं तो देखे गुमराही का से लिए, किया था ना ऐसा सवाल, याद है? मुझे याद है, हाँ मुझे याद है, तुम कह रहे थे सवाल फिर बार्टर होगा, हाँ तो ये हिदायत देके गुमराही ली, हिदायत थी नहीं तो देंगे कहाँ से? हिदायत ले लेते लेकिन उन्होंने गुमराही ले ली। हाँ हिदायत थी नहीं तो हिदायत देंगे कैसे, बार्टर कैसे हुआ,
ये बॉर्डर है इस तरह के मैंने यानी टू एक्सचेंज द थिंग्स फ्रॉम वन थिंग टू अनदर बजाय पैसे के या किसी चीज के एक चीज देना उसके बदले में दूसरी चीज लेना, अगर ये मायने हम लेते हैं बॉर्डर के, उन्होंने हिदायत दे दी गुमराही ले ली, हिदायत थी नहीं उनके पास तो देते कैसे, गुमराही तो पहले से थी उनके पास, फिर दूसरे नहीं, वो अपनी तुगयानी में सीखना ही नहीं चाह रहे, वो जलालत ही मतलब उनके पास हिदायत है। मैं रहा कानिया नहीं, कानिया नहीं, इस तरह वो जलालत बिल हुदा की बात कर रहे हैं खाली, इस तरह वो जलालत बिल हुदा, देखिए इस तरह वो आने से मुफस्सिरीन जो माने लाते हैं एंड देयर वाज इट इज बॉर्डर के कई तरीके हैं, दो चीजें उनके सामने थी, गुमराही थी जो उनके पास पहले से मौजूद थी, उनके सामने हिदायत रखी गई, अल्लाह का पैगाम रखा गया, अंबिया को भेजा गया, सही क्या है गलत क्या है, अल्लाह को पसंद क्या है अल्लाह को नापसंद क्या है, वो सब उनके सामने रखा गया। अब इट वॉज देयर चॉइस टू पिक वन थिंग आउट ऑफ दोस टू। अब जो मैंने निकलेंगे, उन्होंने फौकियत दी गुमराही को हिदायत के ऊपर, पसंद किया एंड दे एडॉप्टेड इट। दो चीजें थी उनके पास, एक चीज थी कि वो गुमराह थे या नहीं थे, हिदायत पे थे अहले किताब थे कुछ भी थे, दे हैड समथिंग, बट उनके पास ये कहा गया कि अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान नहीं लाएंगे, इस कलाम पे ईमान नहीं लाएंगे तो तुम्हारा दीन मुकम्मल नहीं होता और इसके बगैर तुम्हारे को कोई चारा है नहीं, द होल शरीयत विल नो मोर बी एक्सेप्टेड। अब उसके बाद भी उन्होंने कहा कि नहीं हम इसी में, वो पूरे सूरह बकरा में बहुत इसके ऊपर बात होगी, हमारे पास जो है वो बहुत अच्छा है, हमारे दिलों पे खिलाफ है, अंदर कोई चीज़ जाती नहीं, जो है वो बस है हम उसको छुपा के रखे हुए, ये सब आने वाली बातें, वो एक अलग सो देर वर टू थिंग्स। ये नहीं कि अलग किताब के पास गुमराही ही थी, नहीं उनके पास भी हिदायत थी, हिदायत थी, लेकिन हिदायत इस वक्त जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश कर रहे थे, आप कह रहे थे मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे ऊपर ईमान लाओ, मुझ पे जो बात वही हो रही है वो अल्लाह का कलाम है, तुम्हारी शरीयत में अगर ये बात नहीं भी है, अगर है भी और ये उसके खिलाफ भी है तो उसे छोड़ो, इसे मानो, ये अल्लाह के जो नए अहकाम हैं यही अब लागू रहेंगे क़यामत। बहुत सी बातें खिलाफ थी, क्या नहीं थी, बहुत सी बातें खिलाफ थी, किताबें जो आई है उसमें सूद खाते थे, किताबें तो नहीं, कौन से वो करते थे अलग बात है, वो क्यों नहीं करते, वो सब चेंज किताब के मुताबिक ही करते थे, किताब में तो चेंजेस आते ओरिजिनल तो खत्म ही हो गए थे ना, मूसा अलैहिस्सलाम की किताब तौरात है, बल्कि तो कई लोग चैलेंज करें कहीं भी नहीं है ना, ईसा अलैहिस्सलाम की चीज है, उनके पास एक एक ही पड़ी है। लेकिन मेरा सवाल ये था कि जो ओरिजिनल किताब आई थी उसमें तो ऐसी कुछ खिलाफ, उस वक्त के लोग तो फिर वो उनको बख्शा भी गया, उनको नवाजा भी गया, 2000 साल तक उनको नवाजते रहे अल्लाह सुबहानहु तआला, गलतियां करते गए माफ करते रहे, उस वक्त के लोगों का क्या, उसमें भी थे बस उस वक्त भी इधर फिरौन से निकले बछड़े को पूजना शुरू कर दिए, गलतियां तो करे लेकिन उनको जितना माफ किया है शायद ही किसी को किया हो। तो आप देखिए ये अलीफ सीन ते रे से एक ऐसा बॉर्डर है जिसमें व्हेन द टू थिंग्स आर प्रेजेंटेड बिफोर समवन, उन्होंने चूज कर लिया एंड ही प्रेफर्स वन थिंग व्हिच ही लाइक्स बट इट इज नॉट गुड। आज भी वही है बहुत सी चीजों में, तो फिर वो बॉर्डर था, लाजिम बात है वो बॉर्डर था, या पैसा दे के कोई एक शोरूम है
गाड़ियों का, वहाँ पर $200 की भी गाड़ी है और 50,000 की भी गाड़ी रखी हुई है ना। अब वो जिसको पैसे बचाना है उन्हें बोला इसमें काम निकल सकता है क्या, इन्हें चलती 8-10 मील जाना है मेरे को, he will prefer that $200 car। अभी उसके शक्त भी नहीं है, उन्हें बोलेंगे तो ये 50,000 की है, उससे मुझे नहीं मालूम कीमत है, इकबाल को ज्यादा मालूम होगा। लास्ट मैक्सिमम प्राइस क्या होती है किसी कार की? 100,000 का। अच्छा, मिलियन की भी गाड़ी होती है। तो अब उसको, अब जिसके पास मिलियन की गाड़ी लेने की सकत नहीं है और वो गाड़ी लेने आया और आप उसे वो बताएंगे तो वो कब उसको लेगा? तो ही विल बाय द चीपेस्ट कार। भाई मुझे तो छोटी 5-10 हज़ार की दे दो, नहीं तो 1,000 के अंदर की दो। सर वो तो उसकी मजबूरी है कि उसके पास पैसे नहीं है, लेकिन ये मुनाफिकीन के पास मजबूरी नहीं थी। कल अभी बहुत सही है, उसको तो उसकी मजबूरी है। मैं एक ऐसी मिसाल के तौर पे एक बात कह रहा हूँ, उसका इससे कोई वो नहीं है। यहाँ पर जो इस तरह हो रहा है, इट इज दे हैड अ चॉइस, दे हैड अ चॉइस। मैं जो बहुत मैं इसके ऊपर जो रिसर्च करके सही मानों का वर्ड निकाला वो यही था, उन्होंने फौकियत दी, दे प्रिफर्ड। में दो चीजें थी, एक गुमराही थी कि अल्लाह को नहीं मानो, क़यामत को नहीं मानो, तौहीद पे मत चलो, या फिर जो है क़यामत ही तो सबसे अहम चीज थी। वो क़यामत का भी तस्वुर किया था जैसे उन्होंने कहा पहले से था, कुछ भी चोजन पीपल है, कोई सजा उजा होने वाली नहीं है। आज क्रिश्चियनिटी में भी क़यामत का क्या तस्वुर, क़यामत है कुछ भी नहीं, सब ईसा अलैहिस्सलाम लेके चले गए, फ्री हैं हम लोग, जो चाहे करो, हमसे कोई पूछ उछ होने वाली नहीं। क्रिश्चियन है यस गो, तुम्हारी गेट ही अलग है। और बनी इसराइल भी यही कहते थे, वी आर द चूजन पीपल, अंबिया हमारे पास ही आए हैं। वो वाहिद कौन है जो कोई इंसान कन्वर्ट हो, अभी भी नहीं है उनके पास, कभी भी कोई कन्वर्ट होके यहूदी नहीं बनता। अब वो जो है क्रिश्चियनिटी में सबसे ज्यादा फोकस अगर होता है तो कन्वर्जन पे होता है, दूसरों को करते हैं लेकिन मुसलमानों के पीछे भी पड़े हुए हैं कि इनको पहले कन्वर्ट करो। तो अब जो इस तरह आया वो दो चीजें थी, जो एक वो उसको छोड़ के हिदायत की तरफ, लेकिन उसमें कितने लोग थे, अब्दुल्ला और यहूदी थे जो बेहतरीन मुसलमान बन गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के फौरी बाद, उन्होंने ईमान लाया, हिदायत को समझ गए। अब ये टुकड़ा समझ आ रहा है, उलाइकल लजीना अश्तरउज़्ज़लालता बिलहुदा, ये पूरा टुकड़ा आया तो एक मुकम्मल बात हो गई। अब ये उलाइकल लजीना कोई एक पहले की आयत की वाला के तरफ जा रहा नहीं है, द होल द कम्युनिटी, द होल कैटेगरी जो विच इज डिस्क्राइब फ्रॉम आयत नंबर 8 to 15 तक, बल्कि 16 को भी आप शामिल कर लीजिए। उन्होंने क्या किया, दे प्रेफर्ड ज़लाला इन द प्लेस ऑफ खुदा, हिदाया। सब शरा सबसे पहले आपने कहा शरिया, शरिया शरा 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 कहते तो शरिया आपने वो एन वैल्यू शरिया शरियत जो देवा एन वैल्यू ये शरा मैंने बैग खरीद बेचना और खत्म हाँ खरीदने वाला वो आते हैं ना, ये मकान बिक रहा है तो देखो ये कैसे कैसे पढ़ के आते हैं लोग अखबार के इश्तेहार, वो मुश्तरी कहलाता है, मुश्तरी कहलाता नहीं खरीदना है, ऑलरेडी बिक चुकी है एक प्रॉपर्टी, 10 आदमियों को बेमान लोग बेचते हैं। अरे बेमान क्यों बेचते,
मेमन ने क्यों भेजते मेमन का नाम कौन लिया आप, आप अपने ऊपर खुदेदार ले रहे हैं। मैंने बोला मेमन ने एक प्रॉपर्टी सैकड़ों लोगों को भेज देते हैं लोग मैं मेमन को कह जानूंगा मैं मेमन हूँ नहीं ना मेमनों से मेरी कोई दोस्ती है ना अब हो गई बात चल दूसरा टुकड़ा फमा रबिहत तिजारतुहुम फा तो मा क्या रबिहत घाटे का तिजारत है उनकी ठीक है और वमा कानू है इसको करो आप क्या रबीहत क्या है रबीहत घाटे का तिजारत तो हम तिजारत इसका क्योंकि फाइल है तो घाटे की तिजारत उनकी क्या ही घाटे की तिजारत है उनकी क्या रबीहत क्या है इसका रूट वर्ड क्या है मेरा रबीहा रूट वर्ड क्या है रबीहा इसमें तिजारत क्यों आया तिजारत की वजह से वेरी गुड तिजारत की वजह तिजारत हम ये दोनों मिलाए तो एक हो गया उनका ये सिलेक्शन उनका ये प्रिफर करना ये कोई फायदे का काम नहीं है रबिया है रबिया तिजारत ये तिजारत का रूट वर्ड क्या है तिजारत इस नाउन है तजारा देखो नहीं छोड़ सकते तजारा वो he traded वो तिजारत किया कोई चीज को तजारा बोले उसी से तिजारत हम उनकी तिजारत उनका ये जो बॉर्डर था उनका ये जो किसी चीज को प्रिफर करना था उसके बारे में अल्लाह ऐलान कर रहे हैं व्हाट ए लॉस इज देयर इन देयर प्रिफरिंग जलाला लीविंग द हिदायत ये माँ जो है ना के मायनों में नहीं है फमा रबियत व्हाट क्या ही बुरा क्या ही घाटे का कितना घाटे की सौदे की तिजारत कर रहे हैं नहीं रिबा नहीं रिबा में फिर रेबे है आता ये जो है वो रबिहा नहीं उसको एक एक लफ्ज के सफा सफा भर मायने दो दो सफे के मायने होते हैं वो कॉन्टेक्स्ट में ही हमको मायने लेना पड़ेगा जो खरीब तरीन है वो खाली ऐसे नहीं फायदा तो नहीं निकलते मायने फायदा नहीं रबी है मैंने इससे लॉस वो जो वो रिबा होता है ये रबीहा है ज़ेर का फर्क बहुत से ऐसे रूट वर्ड है ज़ेर कहीं समिया के वजन पे आएगा कहीं नसरा के वजन पे आएगा तो वो वजन भी इतना बता रहा हूँ उससे लोग भाग जा रहे हैं वो समिया नसरा बताना शुरू कर रहा था और भाग जा खैर चलिए रबीयत के मायने नुकसान है और माँ जो है कितना या ताज्जुब के लिए है एक्सक्लेमेशन है कितना तिजारत कितना नुकसान है उनकी तिजारत में अब वो सब का कंक्लूजन आखिरी टुकड़े में आया तो पूरी आयत के मायने निकलेंगे तो बिल्कुल ही इसमें इन्होंने डिफरेंट दिखाया इन्होंने एक्चुअली मायने को लेके उसका खुलासा कर दिया लिखा है कि नहीं फायदा दिया उनकी तिजारत ये मैं यहाँ देख रहा हूँ नहीं फायदा दिया उनकी तिजारत ने वही मायने निकलते हैं लेकिन घुमा फिरा के वही मायने निकलते हैं लेकिन वो घुमा फिरा के वहाँ फिर तफसीर कर दी उन्होंने एक तरीके से बिल्कुल और क्या घाटे का सौदा है उनकी इस प्रेफरेंस का इस सिलेक्शन का और फिर वाह के साथ कनेक्शन है पूरा एक जुमला है वमा कानू मोतदीन और नहीं थे वो हिदायत पाने वाले हाँ हर पे नहीं और फिर कानू वो थे हिदायत पाने वाले अब ये कानू जब आता है हमेशा माजी के लिए नहीं आता है काना के माने था भी आता है भी है
एक ये बिल्कुल अजीब किस्म का वर्ब है, वीक वर्ब है, वो कान अल्लाहु अजीजन हकीमा हम पढ़ते हैं कुरान में, अल्लाह के माने लेंगे तो अल्लाह मियां पास में अजीज और हकीम थे, आज नहीं अस्तग़फिरुल्लाह से हैं रहेंगे, वो कान अल्लाह वो मा कानू महतदीन। अब उनके बारे में फैसला सुना दिए, यहाँ उनका जिक्र भी ख़त्म हो गया। अब सिर्फ दो मिसालें जिसमें वो सारे कुफार भी आ गए, मुनाफिकीन भी आ गए, दो मिसालों से उनकी बात हो रही है, वो नेक्स्ट क्लास में आगे वो जो है 17-20 तक चार आयतों में दो मिसालें, दो दो आयतों की एक एक मिसाल है, खाली काफिरों और मुनाफिकीन, मुत्तकियों की उसमें कोई जिक्र नहीं, ये दो की मिसाल। यूनिट कंप्लीट होगा और जैसे ये यूनिट कंप्लीट होगा जितनों को आप लोग मैसेज पहुंचा सकते हैं पहुंचा दीजिए, उसके बाद एक फॉर्मल तफसीर होगी, एक ही क्लास में पूरे 20 आयतों की तफसीर, ताकि लोगों को जो कहानी सुनने के ख्वाहिशमंद है वो आ जाए। ओके, वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।